ਪਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਇੱਕ ਕੰਟੈਂਟ ਪਾਇਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਸੀ ਕਿ ਭਾਈ ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਕੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਕਾਲ ਕਰਨਾ, ਇਦਾਂ ਕਾਲ ਨਹੀਂ ਮੁਮਕਿਨ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਤੰਗ ਕਰੀਏ, ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸੁੱਤੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਪੇ ਮੈਂ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਅਨਨੋਨ ਨੂੰ ਕਾਲ ਮਲਾਵਾਂਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਯਾਰ ਉਹਦੇ ਹਾਲਾਤ ਕੀ ਨੇ, ਉਹ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਚ ਹੈ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਾਂਗਾ। ਅੱਛਾ, ਦੂਸਰੀ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਭਾਈ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿੱਲੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਾਂਗਾ, ਉਹ ਕੁਝ ਸਿਰਫ ਦੋ ਰਾਸਤੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਫੋਨ ਬੰਦ ਕਰੇਗਾ ਜਾਂ ਬੁਰਾ ਭਲਾ ਕਹੇਗਾ, ਤੇ ਕਿਸੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਆਈਡੀਆ ਆਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਵਰਨਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਤੇ ਉਹੀ ਟੈਗ ਲੱਗਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਗੱਡਾ ਆਂਡਿਆ, ਘੋੜੇ ਭੱਜਣ ਡਏ ਆ, ਗੰਡਾਸੇ ਚੱਲਣ ਡਏ ਆ, ਲਾਚੇ ਬੰਨੇ ਹੋਏ ਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੂੰਟਾ ਵੱਜਣ ਡਿਆ, ਉਹ ਰਿਹਾ ਸਭ ਕੁਝ ਸਾਡੇ ਤੇ। ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਆਪਣੇ ਕਲਚਰ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਾ ਹੋਈਏ, ਆਪਣਾ ਆਪ ਨਾ ਛੱਡੀਏ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸਕਰੀਨ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਸਕਰੀਨ ਨੂੰ ਇਹ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਲੋਕ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਾਨਦਾਰ ਸਟੋਰੀ ਹੈ ਤੇ ਜਾਨਦਾਰ ਡਾਇਲੋਗ ਹੈ, ਕੰਟੈਂਟ ਬੇਸਡ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬਸ ਮੁੰਡਾ 8 ਸਾਲ ਦਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਵੱਡੇ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਮਾਰ ਲਿਆ ਤੇ ਤਿੰਨ ਗਾਣੇ ਆਏ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਪੁਰਦ ਹੋ ਗਈ, ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੇ ਉਹ ਕੰਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਦੁਨੀਆ ਬਹੁਤ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ, ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ, ਹੁਣ ਲੋਕ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਚੇਂਜ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਚੜ੍ਹਦੇ ਪੰਜਾਬ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਗਰ ਲਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵੀ ਕੁਛ ਲੋਕ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਮੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਸਮਝਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਹਰ ਲੈਵਲ ਦਾ ਬੰਦਾ ਦੇਖਦਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਵਿਵਰ ਦੀ ਨਬਜ਼ ਤੇ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੈ ਕਿ ਬਚ ਕੇ ਅੱਛਾ ਨੀਟ ਐਂਡ ਕਲੀਨ, ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਹਿਊਮਰ ਕਿੱਦਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕੰਟੈਂਟ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰ ਲਵਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਬਸ ਉਹ 2 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਫੋਨ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਤੇ ਹਿਊਮਰ ਆ ਜਾਏਗਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏਗਾ ਬਾਈ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਆਈਡੀਆ ਮੈਨੂੰ ਆਇਆ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਲੈਵਲ ਦਾ ਆਰਟਿਸਟ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝੇ ਕਿ ਇਹਨੇ ਕੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤੇ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਅਗਲੀ ਲਾਈਨ ਹੋਣੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਹੀ ਅਸਲ 'ਚ ਮਜ਼ਾਕ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਪਬਲਿਕ ਨੇ ਹੱਸਣਾ। ਅਸਲ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਲੱਗਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਮੈਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ, ਮੈਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹੀ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਲਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ, ਲੇਕਿਨ ਹੈ ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਜਿਹਦਾ ਤੁਫਮ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ 17 ਸਾਲ ਚੜ੍ਹਦੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ, ਜਿਹਨੂੰ ਹੁਣ ਚੜ੍ਹਦਾ ਪੰਜਾਬ ਕਹਿੰਦੇ ਉੱਥੋਂ ਹੈ, ਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਆਈਆਂ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਾਡਾ ਜਲੰਧਰ ਤੇ ਬਸਤੀ ਸ਼ੇਖਾਂ, ਸਾਡਾ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਆ ਗਿਆ, ਪਹਿਲੇ ਉੱਥੋਂ 47 'ਚ ਤੇ ਕੋਈ 2-3 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਬਾਹਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ, ਹੁਣ ਉਹ ਬਸਤੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉੱਥੇ ਬਣ ਗਈਆਂ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਕਈ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਬੰਦੇ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਚੜ੍ਹਦੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਰਲਾਂ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਇਸ ਟਾਈਮ ਇਸ ਮਾਹੌਲ 'ਚ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਨਾਲ ਮੁਨਸਲਿਕ ਆ, ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਮੈਂਟਸ ਦੇਖਦਾ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੁਕਦਾਨ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ। ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ, ਲੋਕ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਫੌਰਨ ਦੇਖ ਕੇ ਨਾ, ਕੋਈ ਸ਼ਖਸ, ਕੋਈ ਬਿਲਡਿੰਗ, ਕੋਈ ਇਦਾਰਾ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼, ਕੋਈ ਜਾਨਵਰ, ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ, ਸਿਰਫ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਸਿਰਫ ਨਕਸ ਕਿਉਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ, ਸਿਰਫ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮੰਨਣਾ ਨਹੀਂ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਨਾ ਅਸੀਂ। ਹੈਲੋ, ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜੀ, ਰਾਣਾ ਇਜਾਜ਼ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਜੀ ਮੈਂ ਪਾਪੜ ਕਰ। ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਹਕੂਮਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੀਆਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਡੇ ਡਾਕਟਰਸ ਕਹਿ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਉਦਾਂ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਲਵਾਓ ਵੈਕਸੀਨ। ਅੱਛਾ, ਸਵੇਰੇ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਭਾਈ ਹਮੀਦ ਦਾ ਇੱਥੇ ਫੱਟਾ ਲੱਗਦਾ ਬਰਫ਼ ਵਾਲਾ, ਕੁਛ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਬਰਫ਼ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਨਮਸਤੇ, ਅਦਾਬ, ਵੈਲਕਮ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ AHM TV,
मैं तुहाड़ी मुलाकात दुनिया के नाम और लोगों नाल करवाना रहना। आज साडे नाल जुड़े ने फैसलाबाद लायलपुर तो राणा एजाज साहब, जिहड़े पूरी दुनिया के अपनी फनी कॉलों की वजह तो जाने जाते हैं। सब तो पहले उन्होंने वेलकम करने हैं, जी आया आखने हैं। तो उन्हों का शो एड्डा साफ सुथरा कि लोग फैमिली नाल बैठ के देखते हैं, उन्होंने कॉल में इंजॉय करते हैं। हालांकि अज के दौर फैसलाबाद तो बहुत सारे चैनल, हज़ारा चैनल लोग चला रहे हैं, लेकिन वो कंटेंट इन्ना साफ सुथरा नहीं। सब तो पहले राणा साहब को पूछा कि उन्होंने इस कंटेंट का इतना साफ सुथरा काम किवें उन्होंने आगाज किया। इनका गल इस तरह है जी कि अपनी अपनी ना थोड़ा ट्रेनिंग का मामला होंगे। चूंकि मैं रेडियो तो आया सीगा ते मैनू इस गल का पता सीगा कि केड़ा लफ्ज बोलना है, केड़ा नहीं बोलना, ब्रांडिंग करनी है नहीं करनी, केड़ियां चीजा ममनू ने केड़ियां नहीं ममनू। सानू रेडियो ते स्टार्ट च सिखाया गया कि तुसी भाई रेडियो ते बह के हर वो गल कर सकते हो जिहड़ी तुसी अपनी फैमिली च बह के कर सकते हो। इस वास्ते मैनू ज्यादा तंगी नहीं हुई। दूसरा फिर आहिस्ता आहिस्ता पता चलिया कि जदों मैनू कि बहुत सारी फैमिलीज इकट्ठे बह के मेरा मेरे जिहड़े देखते ने मेरी कॉल्स या बाकी जिहड़े प्रोग्राम ने, तो फिर थोड़ा जिहा तुहानू इस गल का ख्याल रखना पैंदा है कि भाई धीआं भैणां जिहड़ियां ने इकट्ठियां नाल अबू अम्मी सारी फैमिली बह के देखदी है, ते वो कॉमेडी होनी चाहिए है जिहदे विच डबल मीनिंग कोई वर्ड ना आवे या कोई वल्गैरिटी ना होवे। ते वो इस वास्ते दा शुक्र है कि मैं वो जो स्टार्ट लिया सी उहनू अल्लाह पाक ने हाले तक कायम रखवाया। राज भाई, तुसी बतौर आरजे रेडियो विच 13 साल काम कीता, आरजे तो फिर सीधा वीडियो वाले पासे, ये तुसी किवें इंतखाब कीता? अच्छा, मैनू नहीं ख्याल आया मेरे जो जिंदगी के मामलात ने सारे अल्लाह ताला दे सुपुर्द ने। ये जिहड़ियां कॉल्स ने करता मैं इन्ने अरसे तो रहा सीगा ना, मतलब कि पहले आडियो की शक्ल च बहुत अरसे तो कर रहा सीगा, उस स्क्रिप्ट के मुताबिक चलना पैंदा ना। जदों जो उहदा स्क्रिप्ट सीगा ना उहदे मुताबिक ही मैनू चलाया गया ना, जदों उहने दिमाग च पाया, जदों उहने फिर अगे तोरिया, जिदा जिदा वह तोरी जांदा उदा उदा तुरी जांदे आ। मेरा जाती प्लैन कोई नहीं ना हुंदा, मैं खुद प्लैन नहीं करदा लाइफ नूं, अगले दिन नूं प्लैन नहीं करदा कि मैं ये करूंगा मैं वो करूंगा फलां। नोटबुक नहीं हैगी मेरे फोन कि मैं नोटबुक ते लिखा के फलां वक्त मेरी फलां से मीटिंग है और मैंने अब ये बिजनेस को ऐसा कुछ नहीं है मेरी लाइफ में। मेरी लाइफ उसी के सपुर्द है, वो जिधर लेके जा रहा है ठीक है, मेरा अपना कोई दिमाग नहीं है। इजाज भी तुसी ऑलरेडी एफएम के ऊपर कॉलां करदे सी, तो फिर अजकल क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है तो दौर के मुताबिक चलना पैंदा है। हुण एफएम घट ते लोग सोशल मीडिया नू यूट्यूब नू ज्यादा देखते ने। पता की है गल है, जिदा मैं स्क्रिप्ट की गल की है ना, तो यह भी तो हो सकता सी ना कि मैं अज तो 40 साल पहले पैदा किया जाता, 40 साल पहले पैदा किया जाता जदों यूट्यूब का किसी होर चीज का दौर ही नहीं सीगा, ठीक है ना। उहदा स्क्रिप्ट सीगा कि उन्हें मैनू इसे दौर च पैदा करना सी, अगे मेरे वास्ते सहूलत दे तौर ते उन्हें यूट्यूब एक चीज रखनी सीगी। अगर मैं अज तो 30-40 साल पहले पैदा होया हुंदा ते फिर मैं कदों किसी म्यूजिक कंपनी को जाके कहना सीगा कि भाजी मैं कॉलां करदा ते मेरी एक कैसेट बना दिओ, ते उन्हें कहना सी सिर्फ आप दफा हो जाए यहां से, ठीक है। इस वास्ते मेरा स्क्रिप्ट जिहड़ा है हर चीज नाल मैच किया गया। उस दौर च यूट्यूब आई, उस दौर च मेरे को रेडियो करवाया गया, रेडियो ते मेरी ट्रेनिंग करवाई गई। उस तो बाद जिदा ही विच यूट्यूब बंद हुई है, यूट्यूब बंद होके खुली है, तो फिर मैनू इस पासे लियाया गया, तो फिर आप उन्हें इनू वायरल भी करवाया, मतलब कि सारे मामले उहदे अपने ने, प्लान उहदा जो प्लान है। इजाज़ भी तुहाडे शो दा नाम पापड़ करारे तुसीं रखिया, इह नाम दा इंतखाब किवें? हाँ, बाबा अबीर अबू जरी बहुत बड़े शायर जिहड़े पंजाबी दे, तुहानू पता उहनां दी किताब दा नाम सीगा पापड़ करारे ते पानी विच मधाणी, ते इह नाम मैं उत्थों लिया सीगा पापड़ करारे बाबा जी दी किताब तों। बिलकुल सही। आवाज़ दे हवाले नाल इजाज़ भाई पुछना चाहांगा, तुसीं कोई ट्रेनिंग भी लई है बकायदा? नहीं, आवाज़ नूं किसे ट्रेनिंग दी जरूरत नहीं हुंदी, बिल्कुल ट्रेनिंग दी जरूरत नहीं हुंदी। आम जे पत्थर नूं तुसीं अगर कहो कि मैं इहनूं बहुत भट्ठियां च पका के ते बड़े कैमिकल ला के इहनूं मैं हीरा बना लांगा तां मुमकिन नहीं है। ਉਹ ਜੋ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਗਿਫਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਆਲਰੇਡੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚ ਗਲੇ ਚ ਲਾ ਕੇ ਭੇਜਦਾ ਹੈ,
क्योंकि उन्हें अगे आके थोड़े को उदा का काम लेना होंगे। अगर उन्हें मैं एक आवाज दे के भेजा तो मैं कुछ अरसे तक इस गल का नहीं पता कि अगे स्क्रिप्ट की लिखा है, लेकिन उन्हें अगर मैं इस फील्ड लैके आना तो उन्हें मैं एक गिफ्ट पैदायशी और सारे जो जो जरूरत सगिया वो सारिया चीजा ला के ऑलरेडी भेजा है। लेकिन उस तो बाद कुछ मामला होंगे, उस तो बाद मामला होंगे कि थोड़ा एक हक थोड़े फर्ज है एक चीज कि तुसी उदे दिते हुए तोहफे की हिफाजत बहुत अच्छे तरीके ना करो। अच्छा तुसी आवाज की जी गल कर रहे हैं सर, ये बनाई नहीं जाती, बस ये अल्लाह पाक की तरफों होंगे। इस तरह के मामले नहीं होंगे कि कोई चीज़ है किसी ट्रेनिंग ना बनती है या ये कोई खास रिहर्सल्स ने या कुलिए कायदे ने, ऐसा नहीं है। अल्लाह पाक का गिफ्ट होंगे, बस उस गिफ्ट तुसी सांभना होंगे, उसका ख्याल रखना होंगे, जिहड़ियां चीजा उस आवाज वास्ते मुजर होण उन्हां तों थोड़ा जिहा बचना पैंदा। यह भी एक अल्लाह पाक दे दित्ते गिफ्ट का शुक्र करन दा, उहदा शुक्रिया अदा करन दा एक तरीका कार हुंदा। बाकी जे अगर उन्हें तुहाडे कोल जिहड़ा काम लैणा हुंदा ना जी, उस वास्ते फिर वह तुहानूं पैदायशी तौर ते सारियां चीजा इंस्टॉल करके ऑलरेडी भेजदा, फिर उन्हें पता हुंदा है कि किस उम्र च आ के इहदे कोलों किदां दा मैं काम लैणा, इस वास्ते टोटली इंस्टॉल्ड आंदा सब कुछ। इजाज भी थोड़ी बहुत सारी वीडियो मैं देखिया ने, थोड़ी कोई भी वीडियो सामने आ जाए तो बंदा मजबूर हो जाता है पूरी वेखन से, चाहे किड्डी भी मसरूफियत हो। शुरू शुरू मैं लगता है कि तुसी शायद वैसे ही कोई नंबर मिला लेंदे जी कॉल वास्ते। मैं जानना चाहवा जो साडे देखने वाले व्यूअर्स ने उन्होंने बिल्कुल अंदाजा नहीं क्या जी तुसी कॉल करते जी, कॉल सारी स्क्रिप्टिड होंदिया ने? जी जी जी, जिले मैं अपना चैनल शुरू किया सीगा ते मैं स्टार्ट दे दो तीन कॉलों तो बाद ही एक कॉन्टेंट पाया सीगा जिहदे विच मैं सारी दुनिया नूं इह गल दसी सी कि भाई ये इस तरह मुमकिन नहीं है किसी को इस तरह से कॉल करना, इदां कॉल नहीं मुमकिन है, तो असीं लोगां नूं क्यों तंग करिए, मेरा काम खुशियां देना है ना, तो मैं किस तरह किसी बंदे नूं सुत्ते नूं किसी पे मैं अगर किसी अननोन नूं कॉल मिलावांगा मैनूं नहीं पता यार उहदे हालात की ने, वह बीमार है, वह किसी परेशानी च है, वह कित्थे है, तो मैं क्यों किसी नूं तंग करांगा। अच्छा दूसरी बात यह है भाई कि मैं जिले किसी नूं कॉल करांगा कुछ सिर्फ दो रास्ते ने, या फोन बंद करेगा या बुरा भला कहेगा, तो किसे मैनू एक आइडिया आंदा है कि मैं एक बारबर नूं कॉल करनी है, मैनू आइडिया आ गया सर मैं एक एडा वड्डा मैनू आइडिया आया है जिहदे च मैनू मैं लोगों नूं हसाना है 15 मिनट, तो मैं एक आम बारबर नूं कॉल करके लाफ्टर किदां क्रिएट कर लांगा, मुमकिन नहीं है। ह्यूमर इदां आंदा है कि किस तरह एक आम आदमी जिहड़ा है एक आम आदमी मैनू मेरी गेंद ते एक अच्छा शॉट किदां मारेगा, पंच लाइन किदां देगा। मैं वर्ल्ड वाइड मैनू पंजाबी समझण वाले लोग जिहड़े ने सुनण वाले मैनू देखते ने, मैनू हर लैवल का बंदा देखता है, मैनू इस गल का पता है, मेरी विवर की नबज ते मेरा हथ है, मैनू इस गल का अंदाजा है कि बच के अच्छा नीट एंड क्लीन खूबसूरत मजेदार ह्यूमर किदां क्रिएट करना है। तो मैं अपना कॉन्टेंट जाया कर लवा कि मैं किसी आम आदमी नूं कॉल करके ते उन्हूं गल्लां करी जावां ते बस वह 2 मिनट बाद फोन बंद कर दे ते ह्यूमर आ जाएगा, कितों आएगा भाई। उहदे वास्ते अगर बहुत बड़ा आइडिया मैनू आया है ते उहदे वास्ते मैनू उस लैवल का आर्टिस्ट चाहिदा होएगा जिहड़ा इस गल नूं समझे कि इन्हें की गल कीती है ते मेरी जिहड़ी अगली लाइन होनी है उन्हें ही असल च मजाक क्रिएट करना है ते पब्लिक ने हसना है। एक पूरा टीम वर्क है, प्रॉपर टीम वर्क है, बहुत अच्छे जिहड़े आर्टिस्ट ने वो अल्लाह पाक ने। देखो सब तो मुश्किल काम जिहड़ा मेरी समझ आंदा है, मैं चूंकि कैमरे अगे आना है इस वास्ते लोगों को पता लग गया राणा एजाज राणा एजाज राणा एजाज, असल च मैं अपने हर इंटरव्यू च गल करता है कि असल च काम जिहड़ा आ वो मेरे आर्टिस्ट दा आ। दूसरी गल एक गल देखो बड़ी बारीक गल तुहानूं मैं दसन लगा कि एक गल एक फिकरा मेरे मुंह चो निकलिया है ते उस सेकंड च आर्टिस्ट ने यह फैसला करना है कि मैं हुण जिहड़ी शॉट मारनी है वो पंच लाइन देनी है, जे ते लोगों नूं हासा आवे दसो इन्नी जल्दी इस ब्रेन च कित्थों एड्डी वड्डी पंच लाइन आंदी है। ये अल्लाह पाक दे खास बंदे ने जिन्हां नूं अल्लाह पाक ने यह दिता है सब कुछ, मतलब कि यह नहीं गल है कि मैं एक बंदे नूं गल कही है जी तुहानूं असीं बुलाउणा है ते उह अगों मैनूं कह दे अच्छा जी आ जाएंगे जी, ह्यूमर कित्थे है भाई। मैं अगर कहना तुहानूं असीं बुलाउणा है ते उहने उत्ते बिल्कुल मेरे पिछे लग के हां जी या ओके नहीं कहना, उहने अगों पंच लाइन देनी है ते फौरन क्रिएट करनी है उहदे वास्ते। भाई ऐसा नहीं है कि ये कोई ऐसा काम है कि जिसमें आप टेबल पे कागज पेंसिल लेकर बैठ जाएंगे
और अगर आपकी एक लाइन ठीक ना हुई तो आप फिर दूसरी कर लेंगे, दूसरी ने ठीक हुई तीसरी कर लेंगे, या आप तीन सफे लिख के उसमें से एडिट करके बाद में से उसमें पांच छह चीजें निकाल लेंगे। ये भाई ऐसा काम नहीं है, ये फिलबदी काम है, फौरी फौरी करने वाला काम है, और हर बंदे के बस का रोग नहीं है। जो मैं काम करता हूं वो बहुत सारे लोग कर सकते हैं, क्योंकि मैंने सिर्फ एक सवाल दागना है, मैं सिर्फ एक सवाल दागना है। मेरे वाला काम इस दुनिया च करोड़ों लोग कर सकते हैं, लेकिन जेड़ा बंदा अगो काल पे रिएक्ट कर रहा होता है उस काम वास्ते आम बंदे की जरूरत नहीं हैगी उत्थे गल कर सके। उदे वास्ते खास आर्टिस्ट ने खास लोगों का काम है, जिन्हों की आमद इन्नी तेज है कि उन्होंने इस गल का अंदाजा हो जाता है कि यह गल आई है तो फौरन मैं रिएक्ट करना है। इजाज़ भाई, पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री के हवाले पूछना चाहवागा, जिड़ी कि इस टाइम अपने अरूज से है, लेंदे पंजाब दे विच पंजाबी फिल्मां बहुत ज़्यादा देखिया जांदियां ने, बड़ी व्यूअरशिप है, इन्हों तुसी किस नज़र नाल देखते हो? जी जी, ये बड़ी खुशी की गल है, बहुत मजा आ रहा है। पिछले कुछ अरसे तो बहुत अच्छा अच्छिया पंजाबी फिल्मां जिहड़ियां चढ़दे पंजाब च बन रही ने, ते मेरी दुआ है कि लेंदे पंजाब च भी उदां दी फिल्म बननी चाहीदी है। वो ही टैक्निकल स्टाफ लैके, अच्छे कैमराज लैके, अच्छे प्रोफेशनल लोग लैके, अच्छे मेकअप आर्टिस्ट, अच्छे कैमरामैन, अच्छे टेक्नीशियन, अच्छे लाइटमैन वो लैके इत्थे भी वो फिल्म बननी चाहिए। लेकिन कंटेंट असल गल है, कंटेंट की है, कौन राइटर है, किद्दां उन्हें मूवी नू चलाया, मतलब कि तुसी वड्डियां वड्डियां फिल्मां जिहड़ियां हुण पिछले चार पांच छे साल च आईयां ने, उन्हां च अंग्रेज का बहुत बड़ा एक नाम है, ते मैनू बहुत अच्छा लगता है, मैनू बहुत खुशी हुंदी है कि असी जिहड़ा एक फिल्म का हक है कम अज कम उहदे तक जाण की कोशिश कर रहे हैं। वरना पंजाबियों ते उही टैग लगा रहा कि गड्ढा आंडिया, घोड़े भज्जण डए आ, गंडासे चलण डए आ, लाचे बन्ने हुए आ, उस तो बाद चुमटा वज्जण डया है, वह रहा सब कुछ साढ़े ते। लेकिन असी बेशक अपने कल्चर तो दूर ना होइए, अपना आप ना छड़िए, लेकिन साड़ी जिहड़ी स्क्रीन है, साड़ी स्क्रीन नूं इह दिखाना चाहीदा है कि इहदे पिछे बहुत प्रोफेशनल लोग काम कर रहे ने, ते जानदार स्टोरी है, ते जानदार डायलॉग है, कंटेंट बेस्ड काम हो रहा है, जिहड़ा इह नहीं हो रहा कि बस मुंडा 8 साल दा ते उहदा प्यो मर गया ते उहने वड्डे हो के अपने दुश्मन मार लिया ते तीन गाने आए ते अल्लाह दे सपुरद हो गई, ते इदां नहीं होना चाहीदा, ते उह काम होना चाहीदा, क्योंकि दुनिया बहुत अगे निकल गई है, टैक्नोलॉजी दा दौर है, हुण लोग नवें तो नवा चाहते ने, चेंज चाहिए है। ते मैनूं बहुत खुशी होएगी कि चढ़दे पंजाब तरह अगर लहिंदे पंजाब च भी कुछ लोग उठ के ते नवा कंटेंट देंगे। बहुत यंगस्टर ने, बहुत टैलेंटेड लोग ने, बहुत काम करने वाले लोग ने, मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक उन्हां नूं अच्छे प्रोड्यूसर देवे, जिहड़े काम नाल किसी जगह ते आके यह ना कहण के बई आ कुड़ी मेरी है तो इहनूं हीरोइन पाओ, ऐदां दे ना होण, ओ डायरेक्टर नूं इह गल कहण के भाई इस रोल के मुताबिक जो आपको चाहिए आप बताएं, वो लोग चाहिए ने। बिल्कुल इजाज़ भाई, तुसी बड़ी सोहनी गल कीती है, पाकिस्तान दे विच फन दी भी कोई कमी नहीं, ते पाकिस्तानी फनकारां नूं पूरी दुनिया मंदी है। पिछले दिनों दे विच एक फिल्म आई चल मेरा पुत, जिहदे विच लहिंदे ते चढ़दे पंजाब दे नामवर फनकार सी, ते बहुत ज़्यादा सुपरहिट हुई पूरी दुनिया तो, उस फिल्म नूं बड़ा प्यार मिलिया। तो जाज भी एक सवाल मैं करना चाहवागा कि बहुत अरसे तक मैं जो थोड़ी वीडियोस देखता रहा, मैं ये लगता है कि थोड़ा तलक भी चढ़ते पंजाब तो है, चढ़ते पंजाब के किसी शहर तो तुम ताल्लुक रखते हो, क्योंकि थोड़ा लबो लहजा, थोड़े लफ्जा की अदायगी, थोड़ी गुफ्तगू के खुशबू आती चढ़ते पंजाब की, तो मैं जानना चाहवागा कि चढ़ते पंजाब नाल तुहाडा की ताल्लुक है। अच्छा, असल से तो तुहानू बिल्कुल ठीक लगा है, तुहानूं लगता सीगा मैं चढ़ते पंजाब तो हाँ, मैं चढ़ते पंजाब तो ही हाँ, अजकल मैं जरा लहिंदे पंजाब च, लेकिन है मैं उत्थों ही हाँ, क्योंकि मैं जिहदा तुखम उन्होंने अपनी जिंदगी दे 17 साल चढ़ते पंजाब च, जिन्हों हुण चढ़दा पंजाब कहने उत्थों है, ते साडियां नस्लां सारियां उत्थों ही आईयां, जिला साडा जलंधर, ते बस्ती शेखां साडा पिंड जिहड़ा हुण शहर च आ गया, पहले उत्थों 47 ते कोई 2-3 किलोमीटर बाहर हुंदा सी जलंधर तो, हुण ओह बस्तियां सारियां उत्थे बन गईयां। इस वास्ते तुहानूं भी ते बहुत सारी दुनिया नूं, पाकिस्तान च कई लोग रहिंदे इदां दे जिन्हां नूं इदां लगदा है कि शायद बंदा बंदे दा ताल्लुक चढ़दे पंजाब तो है,
ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਰਗਾਂ ਚ ਬਲੱਡ ਜਿਹਦਾ ਦੌੜ ਰਿਹਾ ਉਹਦਾ ਤਾਲੁਕ ਉੱਥੋਂ ਸੀ ਨਾ ਫਿਰ ਉਹ ਕਿਤੇ ਤੇ ਉਹ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਇਹ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰਾ ਤਾਲੁਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਉੱਥੋਂ ਹੈ ਬਾਕੀ ਉਹ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵੀ ਜਾਣਾ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਉਹ ਗਲੀਆਂ ਦੇਖ ਕੇ ਆਉਣੀਆਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ 17 ਸਾਲ ਮੇਰੇ ਅੱਬੂ ਦੇ ਪੈਰ ਲੱਗੇ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਦਾਦੇ ਨੇ ਉਮਰ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਹਵਾਵਾਂ ਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹਵਾਵਾਂ ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਇਕੱਠੀਆਂ ਨੇ ਉਧਰੋਂ ਕਦੀ ਇੱਧਰ ਕਦੀ ਇੱਧਰ ਲੇਕਿਨ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਸ ਬਸਤੀ ਚ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਚ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੈਨਲ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਅਕਰਮ ਉਦਾਸ ਬਾਈ ਜਿਹੜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਦਿਖਾਇਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੜਕਿਆਂ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਫਲਾਂ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਦੱਸੀਆਂ ਚੈਨਲ ਦਾ ਨਾਮ ਜਿਵੇਂ ਸਾਂਝਾ ਪੰਜਾਬ ਹੈ ਉਸ ਚੈਨਲ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿੰਡ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਇਜਾਜ਼ ਬਈ ਲਹਿੰਦੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੀ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਵੀ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਫੈਨਸ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪੈਗਾਮ ਕੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਯਾਰ ਮੈਸੇਜ ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਅਸ਼ਦ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਇਸ ਟਾਈਮ ਇਸ ਮਾਹੌਲ 'ਚ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਨਾਲ ਮੁਨਸਲਿਕ ਆ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਮੈਂਟਸ ਦੇਖਦਾ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੁਕਦਾਨ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਲੋਕ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਫੌਰਨ ਦੇਖ ਕੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ਖਸ ਕੋਈ ਬਿਲਡਿੰਗ ਕੋਈ ਇਦਾਰਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕੋਈ ਜਾਨਵਰ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਸਿਰਫ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਸੀਂ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਸਿਰਫ ਨਕਸ ਕਿਉਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮੰਨਣਾ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਨਾ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਜਿਲੇ ਪਨਪ ਕੇ ਬੜਾ ਤਨਾਵਰ ਦਰਖਤ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਫਿਰ ਅਸਲ 'ਚ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤਕਲੀਫ ਦੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਨਾ ਇਹ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਵਾਸਤੇ ਤਕਲੀਫ ਦੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਇਹ ਇੱਕ ਐਸੀ ਆਦਤ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਇਰੀਟੇਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਕੱਲੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੈ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮੁਕੰਮਲ ਜ਼ਾਤ ਰੱਬ ਦੀ ਹੈ ਬਾਕੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵਾਧੇ ਘਾਟੇ ਹਰ ਬੰਦੇ 'ਚ ਹਰ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਦਾ ਮਾਤਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਇੰਤਸ਼ਾਹ ਚੜ੍ਹਦੇ ਲਹਿੰਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਦੂਰੀਆਂ ਘਟਣ ਨਜ਼ਦੀਕੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਜੁਮਲੇ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਪੈਗਾਮ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਘਿਸੇ ਪਿੱਟੇ ਪਿਛਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਿਛਲੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਨੂੰ ਕੁਰੇਦਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵਕਤ ਥਾ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਅਬ ਹਮੇ ਬਹੁਤ ਕਰੀਬ ਕਰੀਬ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਏ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਬੜਾਉਣੀ ਚਾਹੀਏ ਰੱਬ ਦੀ ਮਖਲੂਕ ਹੈ ਸਾਰੀ ਇਹਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਰੌਲਿਆਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹੜੇ ਗਲਤ ਜਿਹੇ ਮਾਮਲੇ ਨੇ ਗਲਤ ਕਮੈਂਟ ਨੇ ਗਲਤ ਜੁਮਲੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋ ਕੇ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਝ ਲੋਕ ਹਾਲੇ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਾਲ ਮੈਂ 100 ਨਹੀਂ 1000% ਮੁਤਫਿਕ ਹਾਂ ਕਿ ਵਾਕਈ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਦਾ ਬੜਾ ਫੁਕਦਾਨ ਹੈ ਬਲਕਿ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਦੀਬ ਸ਼ਾਇਦ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਪੁੱਲ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਤੇ ਬਲਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਇਕੱਠੇ ਕਰਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਤੇ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਕਰਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ